Hello dear students, I welcome you all in our today's class. I am Anu Patel from AD Government Girls Inter College, Gorakhpur. Dear students, you must have heard a number of stories in your life. Do you know what is the importance of these stories? Yes, sometimes we feel inspired by the virtues of the characters of our story. And students, in our today's class, we are going to be inspired by a great character, and his name is King Vikram Aditya. This lesson is also about how the judgment seat of Vikram Aditya has disappeared from this earth. Let's come to know more about this by reading our lesson. Students, before going to read our lesson, it's also very important to know about the author. And here are some points with the help of which we will come to know about our author. Sister Nivedita was born on 28th October 1867 in Ireland. She was born in Ireland. Her actual name was Margaret Elizabeth Noble. She was an Irish teacher, author, social activist, school founder, and disciple of Swami Vivekananda. She was disciple of Swami Vivekananda. Disciple ka matlab hota hai shishya. Swami Vivekananda gave her the name Nivedita, which meaning dedicated to God, means Bhagwan ko samarpit. During the plague epidemic in Calcutta in 1899, Sister Nivedita nursed and took care of the poor patients. She died on 13 October 1911 in Darjeeling. Some literary works of her are Kali the Mother, The Web of Indian Life, An Indian Study of Love and Death, Religion and Dharma, etc. Now students, about the lesson, what we are going to read in this lesson, let's have an idea of that. The story brings out the importance of innocence, purity and charity. It takes us back to the pages of history of King Vikramaditya, who was a famous king of Ujjain. The story throws light on the great character of King Vikramaditya and also depicts the truth that even after centuries, a man with a pure heart and mind was only eligible to sit on the great throne of Vikramaditya. Dear students, this story is about great King Vikramaditya, who was the king of Ujjain. और इस कहानी में यही बताया गया है कि विक्रमादित्य न्यायप्रिय राजा थे और अपनी न्यायप्रियता के लिए पूरे भारतवर्ष में जाने जाते थे और उनकी मृत्यु के कई वर्षों बाद भी उनकी जजमेंट सीट पर केवल वही आदमी बैठ सकता था जो उनकी तरह प्योर हार्टेड हो, इम्पार्शियल हो और न्यायप्रिय हो. सो दिस इज अबाउट आवर स्टोरी. नाउ मेन कैरेक्टर्स, लेट्स टॉक what are the main characters of our story. First of all students, Vikramaditya, who was the king of Ujjain, and the whole story revolves around him. He is the main character of our story. And then the shepherd boy, he sat on the judgment seat of Vikramaditya and acted as a judge. You will come to know more about him after reading our lesson, and he is also an important character of this story. Now students, King of Ujjain, who wanted to sit on the throne of Vikramaditya but failed because he was not as pure as was the shepherd boy. Now angels, 25 angels who supported the seat of Vikramaditya. My dear students, in our story there are 25 angels, and these angels also plays an important role in our story. So you will come to know when you will read our chapter. Now it's also very important for us to know who was Vikramaditya before going to read the story. King Vikramaditya was a very famous king of Ujjain, who was known for his bravery and justice. King Vikramaditya apni bahaduri, apni nyayapriyata ke liye jane jate the. According to popular tradition, Vikramaditya
began the Vikram Samvat era in 57 BCE after defeating the Shaks. It's a very important point, students. विक्रम आदित्य ने विक्रम संवत की शुरुआत की थी शकों को हराकर 57 BCE में, और इस महान काम के लिए विक्रम आदित्य को आज भी याद किया जाता है. आप लोगों ने जरूर विक्रम संवत के बारे में सुना होगा. नाउ सम स्कॉलर्स बिलीव डेट विक्रम आदित्य इज अ मिथिकल कैरेक्टर सिंस सेवरल लीजेंड्स अबाउट हिम आर पॉपुलर. सम स्कॉलर्स ऑल्सो बिलीव डैट विक्रम आदित्य इज एन इमेजिनरी कैरेक्टर बिकॉज देयर आर सो मैनी लीजेंड्स ऑन हिज कैरेक्टर. जैसे कि आपने विक्रम बेताल की कहानी सुनी होगी जो कि विक्रम आदित्य के कैरेक्टर पर ही है, इसीलिए कई स्कॉलर्स इनको इमेजिनरी कैरेक्टर मानते हैं. He was so famous for his justice as even in the present time, if a judge announces a judgment with great skill, it is said about him that he must have sat on the judgment seat of Vikramaditya. My dear students, Vikramaditya was famous for his justice in all over the India. और आज भी इनको इनकी न्यायप्रियता के लिए याद किया जाता है. और आज के समय में भी यदि कोई जज अच्छा जजमेंट देता है, कम समय में सही जजमेंट देता है, तो उसके बारे में यही कहा जाता है कि ही मस्ट हैव सेट ऑन द जजमेंट सीट ऑफ विक्रम आदित्य, कि उसको तो विक्रम आदित्य की जजमेंट सीट पर बैठना चाहिए. सो इट वॉज अबाउट विक्रम आदित्य. नाउ लेट्स प्रोसीड. And now here is our story, and let's see. Vikramaditya was the king of Ujjain. He was famous for his justice. After his death, his palace and his fort slowly and slowly changed into ruins. The place where his palace stood turned into grassland where shepherds grazed their cattle. My dear students, Vikramaditya. इस कहानी में बताया गया है कि उज्जैन के राजा थे और वो अपने जस्टिस के लिए जाने जाते थे, अपनी न्यायप्रियता के लिए जाने जाते थे, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद उनका महल, उनका पैलेस जहाँ पर था, वो स्थान, वो जगह एक ग्रासलैंड में बदल गई. पूरा महल सारा रुइन हो गया, बर्बाद हो गया, और वो जगह एक ग्रासलैंड में बदल गई जहाँ पर कि शेफर्ड बॉयज अपनी गायों को चराने के लिए लेकर जाया करते थे. One day the shepherd boys were grazing their cattle. Suddenly they saw a green mound in the middle of the grassland. It was looking like judge's seat. One of the boys sat on that mound and said, "I am the judge and I will settle your disputes." एक दिन क्या होता है कि shepherd boys as usual अपनी गायों को लेकर चराने के लिए जाते हैं. तब तक उनमें से एक लड़का एक ग्रीन कलर का माउंड देखता है. माउंड होता है एलिवेशन ऑफ अर्थ, मीन्स कि धरती का उभरा हुआ कोई भाग देखता है और वो उसको जजमेंट सीट जैसा लगता है. जाकर उसके ऊपर बैठ जाता है और दूसरे बॉयज से कहता है कि मैं जज हूँ और आप अपने डिस्प्यूट्स, अपने झगड़ों का निपटारा कराने के लिए मेरे पास लेकर आओ. दूसरे शेफर्ड बॉयज से वो ऐसा कहता है. चलिए देखते हैं आगे फिर क्या होता है. Now his appearance as well as his tone and manner were so strange and impressive so that other boys were a little frightened. Still they thought it was a fun. Dear students, when he was on the mound, when he was sitting on the mound, his appearance, his look was totally different. He was looking very serious at that time, so other boys were a little afraid of him. But still, they thought it was a game. वो सोचते हैं कि ये कुछ नहीं, ये game है. इसीलिए इस बात को वो लोग जाने देते हैं. So they continued their game, अपना game जारी रखते हैं. The boy who was sitting on the judge's seat was also giving judgment with the same seriousness. Other boys brought some tiny disputes before him. He settled their disputes so wisely that everyone wondered how could the boy find out the truth. दूसरे बॉयज तो मजाक समझ रहे थे, लेकिन जो शेफर्ड बॉय उस माउंट के ऊपर बैठा था उसके लिए ये सब कुछ मजाक नहीं था.
वो उतनी ही सीरियसनेस के साथ अपने फैसले देता गया और दूसरे लड़कों को कहता गया कि अपने डिस्प्यूट्स, अपने झगड़ों को मेरे सामने लेकर आइए, और दूसरे लड़के अपने झगड़े, अपने केसेस को उसके सामने लेकर आते रहे और वो उसी सीरियसनेस के साथ उनके झगड़ों का निपटारा करते रहा। और ये चीज़ देखकर दूसरे बॉयज सरप्राइज थे कि कैसे इसको ये पता चल जा रहा है कि गिल्टी कौन है, कौन दोषी है, इसे कैसे पता चल जा रहा है। As soon as the boy sat on the mound, he looked different from other boys. But when he came down from the mound, he became an ordinary boy like other boys. लेकिन जो स्ट्रेंज थिंग थी, जो स्ट्रेंज बात थी, वो यही थी कि when he was sitting on that mound, he was looking very serious. But when he came down from that place, he was same as the other shepherd boys. अगेन वो कैसा बन जाता है, दूसरे शेफर्ड बॉयज की तरह बन जाता है, लेकिन जब माउंट पे बैठा रहता है तो अलग तरीके का दिखता है, बहुत सीरियस दिखाई देता है। सो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अब क्या होता है। दिस न्यूज स्प्रेड टू द नियर बाय विलेजेस, ये बात धीरे धीरे अगल बगल के गांव में भी फैल जाती है। द विलेजर्स ब्रॉट डिफरेंट टाइप ऑफ डिस्प्यूट्स बिफोर हिम एंड ही सेटल्ड देम इमीडिएटली बाय टेलिंग बोथ द पार्टीज द फैक्ट ऑफ ईच डिस्प्यूट्स। दूसरे गांव के लोग भी अपने झगड़ों को उसके पास लेकर आते हैं और वो इमीडिएटली उनका निपटारा कर देता है। पीपल वर सरप्राइज्ड टू सी हिज विजडम, पीपल जो लोग आते हैं वो उसकी विजडम को देखकर, विजडम होती है बुद्धिमता, उसकी बुद्धिमानी को देखकर बहुत सरप्राइज होते हैं। दे थॉट दैट द बॉय हैड सम मैजिक पावर बट व्हेन द बॉय केम डाउन फ्रॉम द माउंट ही फॉरगॉट एवरीथिंग अबाउट द केस। वो विलेजर्स सोचते हैं कि इस लड़के के अंदर कोई ना कोई मैजिक पावर है, लेकिन फिर वही होता है, जब वो बॉय उस माउंट से नीचे उतर कर आता है तो अगेन ही वॉज एज सिंपल एज वॉज द अदर शेफर्ड बॉयज। This news reached the king of Ujjain. He guessed that the mound on which the boy was sitting was definitely the judgment seat of Vikramaditya. ये बात धीरे धीरे उस समय उज्जैन पर शासन कर रहे राजा के पास पहुंचती है और वो गेस कर लेते हैं, समझ जाते हैं कि वो लड़का किसी और जगह नहीं बल्कि वो तो विक्रमादित्य की जजमेंट सीट पर बैठ रहा है। He asked his ministers to find out the truth. और वो अपने ministers से कहते हैं कि पता लगाओ, what is the truth? क्या है सच्चाई, पता लगाओ। Now, when the king came to know that his guess was right, he became very happy and decided that he would sit on that. फिर राजा को पता चलता है कि वो जो guess कर रहा है, जैसा सोच रहा है, वो बिल्कुल सही सोच रहा है, वो सही में विक्रमादित्य की जजमेंट सीट है। सो बहुत हैप्पी होता है, बहुत खुश होता है ये बात जान के, और अपने मिनिस्टर से कहता है कि वो जजमेंट सीट लेकर आओ, मेरे पैलेस में लेकर आओ। देखिए, सो ही आस्क्ड हिज मिनिस्टर्स टू ब्रिंग दैट जजमेंट सीट टू हिज पैलेस। नाउ दे डू द सेम, they dug the ground and found a slab of black marble supported on the hands and wings of 25 angels. और वो लोग सेम वही करते हैं, उस ग्राउंड को वहाँ की खुदाई करते हैं और एक मार्बल स्लैब उनको मिलती है जो कि 25 एंजल्स जिसको कि सपोर्ट किए हुए थे। नाउ विद ग्रेट रिजॉइसिंग इट वॉज ब्रॉट टू द सिटी, और पूरी रिजॉइसिंग के साथ, हैप्पीनेस के साथ उसे सिटी, शहर में लेकर आया जाता है। द किंग डिसाइडेड डेट आफ्टर 3 days प्रेयर फास्टिंग ही वुड सिट ऑन द थ्रोन पब्लिकली, और किंग ये डिसाइड करता है कि 3 दिन की प्रेयर फास्टिंग के बाद वो उस जजमेंट सीट पर बैठेगा। Now students, here is an important question for you, and this question is related to your previous knowledge, and I am going to ask this question. Try to answer me this question. So my question is, in which lesson of your prose section Lord Yama asks a number of questions to Yudhishthira? प्रोज के किस लेसन में
हम लोगों ने पढ़ा था कि लॉर्ड यामा ने युधिष्ठिरा से काफ़ी सारे प्रश्न किए थे. आंसर है, इन द लेसन द इंशेंटेड पुल लॉर्ड यामा आस्क्स अ नंबर ऑफ क्वेश्चंस टू युधिष्ठिरा. आई होप कि आप लोगों को पता है ये बात कि कैसे फर्स्ट लेसन में द इंशेंटेड पुल में युधिष्ठिरा की नॉलेज को टेस्ट करने के लिए लॉर्ड यामा उनसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस करते हैं. एंड माय डियर स्टूडेंट्स, इन दिस लेसन टू वी आर गोइंग टू फेस अ नंबर ऑफ क्वेश्चंस. और ये क्वेश्चंस 25 एंजल्स करते हैं जिन्होंने कि मार्बल स्लैब को सपोर्ट किया हुआ था, और ये किंग से किए जाते हैं ताकि उसके बारे में पता चल सके कि वो एक न्यायप्रिय राजा है कि नहीं. सो लेट्स सी व्हाट वर दीज क्वेश्चंस. एंड बट व्हेन द किंग वाज अबाउट टू सिट, वन ऑफ द एंजल्स बिगेन टू स्पीक. स्टॉप, इट सेड, डू यू थिंक दैट यू आर वर्दी टू सिट ऑन द जजमेंट सीट ऑफ विक्रमादित्य. जब राजा जैसे ही बैठने वाले रहते हैं तो उनमें से एक एंजल पूछता है कि क्या आप ऐसा सोचते हो कि आप इस जजमेंट सीट पर बैठने के वर्दी हो, काबिल हो. हैव यू नेवर डिजायर टू रूल ओवर किंगडम्स डैट वर नॉट योर ऑन. क्या आपने कभी उन किंगडम्स पे रूल करने की कोशिश नहीं की जो कि आपके नहीं थे. आफ्टर अ लॉन्ग साइलेंस ही स्पोक, नो ही सेड, आई एम नॉट वर्दी. कहते हैं कि नहीं, मैं इस काबिल नहीं हूँ. सो डैट द एंजल फ्लू अवे बाय ऑर्डरिंग हिम टू फास्ट एंड प्रे फॉर नेक्स्ट 3 days. इसीलिए वो एंजल वहाँ से उड़ जाते हैं और उनको कह कर जाता है कि आप 3 दिन के लिए प्रेयर फास्टिंग करिए, व्रत रखिए और पूजा कीजिए, उसके बाद ही आप उस जजमेंट सीट पर बैठ पाएंगे. तो चलिए अब देखते हैं कि राजा बैठ पाते हैं कि नहीं. But again, after 3 days, when the king tried to sit on the judgment seat of Vikramaditya, another stone angel asked him if he had never desired to possess the riches of others. Riches होती है धन संपत्ति. अब एंजल क्या पूछता है, दूसरा एंजल उनसे पूछते हैं कि क्या आपने कभी दूसरे की riches को, धन संपत्ति को अपना बनाने की कोशिश नहीं की. एंड अगेन आफ्टर हेयरिंग किंग्स नेगेटिव आंसर, दोबारा से किंग नेगेटिव आंसर देते हैं, दोबारा से कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं हुआ है. ही ऑल्सो फ्लू अवे. नेगेटिव आंसर सुन के वो एंजल भी उड़ जाते हैं. दिस वेंट ऑन टिल ओनली वन एंजल वॉज लेफ्ट. और ये ऐसा तब तक होता रहता है जब तक कि वहाँ पे केवल एक ही एंजल बचा हुआ था. और तब तक हर बार राजा बैठने की कोशिश करते हैं जजमेंट सीट पर, हर बार एक एंजल उनसे सवाल पूछता है, और हर बार जब राजा नेगेटिव आंसर देते हैं तो वो एंजल उनको 3 दिन के लिए प्रेयर फास्टिंग के लिए बोलकर वहाँ से उड़ जाता है. सो नाउ लेट्स सी व्हाट हैपेंस इन द एंड ऑफ द स्टोरी. स्टूडेंट्स, एट लास्ट अगेन आफ्टर प्रेयर फास्टिंग द किंग प्रिपेयर्ड हिमसेल्फ टू सिट ऑन द थ्रोन, बट दिस टाइम द लास्ट एंजल स्पोक. इस बारी लास्ट एंजल कहता है, आर यू देन परफेक्टली प्योर इन हार्ट ओ किंग. क्या आपका हार्ट, आपका हृदय पूरी तरह से शुद्ध है. इज योर हार्ट एज प्योर एज डेट ऑफ लिटिल चाइल्ड. क्या उस छोटे से बच्चे की तरह अब आपका हार्ट शुद्ध है. नो सैड द किंग वेरी स्लोली, नो आई एम नॉट वर्दी. अगेन राजा कहते हैं कि नहीं, मैं वर्दी नहीं हूँ, मैं इस जजमेंट सीट पर बैठने के काबिल नहीं हूँ. एंड एट दीज वर्ड्स द एंजल फ्लू अप इन टू द स्काई बेयरिंग द स्लैब अपॉन हिज हेड. और ये सुनते ही वो एंजल भी वहाँ से उस मार्बल स्लैब को अपने हेड पर लिए हुए, अपने सिर पर रखे हुए वहाँ से चला जाता है. This was how the judgment seat of Vikramaditya disappeared from the earth forever. और इस तरह से विक्रम आदित्य की जजमेंट सीट हमेशा से इस धरती से गायब हो जाती है. So, my dear students, it was story of the judgment seat of Vikramaditya. Hope कि आप सब लोगों ने enjoy किया होगा. Now,
Let's see what is the message of the story. My dear students, every story contains some message, and this story too. So let's see the basic message in the story. The judgment seat of Vikramaditya is that an impartial and pure mind is necessary for doing justice. इस कहानी से हमें यही मैसेज मिलता है, यही शिक्षा मिलती है कि कोई भी जजमेंट करने के लिए एक इम्पार्शियल और प्योर माइंड होना बहुत जरूरी है. निष्पक्ष होना और प्योर माइंडेड होना बहुत आवश्यक है, तभी हम किसी को अच्छा जजमेंट दे सकते हैं. वी लर्न डेट वेन एवर वी वॉन्ट टू डू जस्टिस वी मस्ट फॉरगेट ऑल रिलेशंस एंड थिंक लाइक द प्योर हार्टेड शेफर्ड बॉय. और हमको ये सोचना चाहिए जब भी हम कोई जजमेंट किसी को देने के लिए बैठते हैं, कोई जजमेंट हमारे ऊपर रहता है, तो हमें सबसे पहले अपने सारे रिलेशंस को भूलना पड़ेगा, तभी हम किसी को सही जजमेंट दे पाएंगे. सो डियर स्टूडेंट्स, इट वॉज द मैसेज ऑफ आवर स्टोरी. होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड. नाउ लेट्स सी मीनिंग ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स विच केम थ्रू वेन ऑफ आवर लेसन. सो लेट्स सी. रेन मीन्स रूल. कैटल मीन्स एनिमल्स. पास्चर लैंड होता है ग्रास लैंड. देन पीप्ड आउट मीन्स लुक्ड आउट, बाहर की ओर देखना. माउंट एलिवेशन ऑफ अर्थ, अर्थ का उभरा हुआ भाग. डिस्प्यूट लिटिगेशन, मुकदमेबाजी. काउहर्ड शेफर्ड को कहते हैं. कंट्री साइड होता है रूरल एरिया. नॉल होता है अ स्मॉल माउंट. देन रिजॉइसिंग मीन्स मैरीमेंट, खुशहाली. रिवरेंस डीप रिस्पेक्ट. देन थ्रोन रॉयल सीट. सो इट वॉज मीनिंग ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स. नाउ लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस. वट टाइप ऑफ क्वेश्चंस विल बी आस्क्ड इन योर एग्जाम्स. सो स्टूडेंट्स, टू शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस विल बी आस्क्ड, एंड देन फोर ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चंस फ्रॉम डिफरेंट लेसन्स ऑफ योर सप्लीमेंट्री सेक्शन विल बी आस्क्ड, एंड देन फोर शॉर्ट आंसर मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चंस will be asked again from different lessons of your supplementary section. And this is the pattern of questions. And now, my dear students, here are some questions. And let's try to solve these questions. And these questions will make us more sure about our pattern of questions too. So first question is, who was Vikramaditya? Where did he reign? विक्रमादित्य कौन थे और कहाँ शासन करते थे? एंड आंसर इज, विक्रमादित्य वॉज अ ग्रेट किंग एंड ही रेंड इन उज्जैन, एज यू ऑल नो. एंड देन सेकेंड क्वेश्चन इज, वाई डिड द गिल्टी ट्रेम्बल बिफोर हिम? गिल्टी क्यों उनके आगे आने से ट्रेम्बलिंग करते थे, क्यों घबरा जाते थे? एंड आंसर इज, द गिल्टी ट्रेम्बल्ड बिफोर हिम बिकॉज दे न्यू डैट हिज आईज वुड लुक स्ट्रेट इन टू देयर गिल्ट, क्योंकि वो लोग जानते थे कि उनकी आंखें उनको पहचान लेंगी, उनके दोष को पहचान लेंगी. सो दे फील ट्रेम्बल्ड. नाउ सिलेक्ट द मोस्ट सुटेबल अल्टरनेटिव टू कंप्लीट ईच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. माई डियर स्टूडेंट्स, हियर आर सम मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन एंड यू आर टू सिलेक्ट वन अल्टरनेटिव अमंग दीज which is the most appropriate to this question. And first is, Vikram Samvat owes its origin to किसके नाम से शुरू हुआ था? Lord Buddha, Ashoka, Vikramaditya, none of these. And surely answer is Vikramaditya. Then let's take our answer. And then Vikramaditya is famous for his wisdom, justice, honesty, love for his subject. And right option is justice. And now here, the guilty trembled before Vikramaditya because you are to write true, which is the right answer of this question. He was very cruel. No, he was unjust.
also not. He was intelligent enough to know their guilt. Yes, this is the true answer. The king of Ujjain could not occupy the throne because he was not as just as Vikramaditya. His heart was not as pure as that of a little child. He had desired to possess the riches of others. And right answer is, his heart was not as pure as that of a little child. Now students, these were your questions from your lesson. And now the most important section, your homework. And I hope that you will do this. And first question is, complete the spellings of the following words. And here are some words and you are to complete these words. And then second question is, answer the following questions. And first question is, do we know anything definite about Vikramaditya? And then second question is, why is Vikramaditya called the greatest judge in history? So I expect that you will do these questions. And students, it was all about our today's class and second lesson of our supplementary section. Hope you all have enjoyed this lesson. Let's meet in our next class with a new chapter from grammar. So stay safe, stay home. Till then, thank you.